जब लड़के ने कई दिनों बाद अपने घर की खिड़की खोली तो उसने देखा कि एक इजिप्शियन गूस ने खिड़की के बाहर अपना घोंसला बना लिया है और उसमें बहुत सारे अंडे दे दिए हैं। लड़के ने सोचा कि जब इन अंडों से बच्चे बाहर आएंगे तो वे नीचे गिर सकते हैं और उनकी जान को खतरा हो सकता है। इसलिए उसने लकड़ी का एक फ्रेम तैयार किया जो उस जगह को अच्छी तरह से कवर कर सके। फिर उसने उस फ्रेम को मजबूती से लगाया और तार की मदद से उसे अच्छी तरह से बांध दिया ताकि हवा के झोंकों से वह नीचे न गिरे। इसके बाद लड़के ने बिखरे हुए अंडों को सावधानी से इकट्ठा किया और घोंसले के पास रख दिया। साथ ही उसने वहाँ पीने के पानी का भी इंतजाम कर दिया। कुछ ही देर बाद इजिप्शियन गूस वापस आई और अपने अंडों पर बैठ गई। लड़के ने इस पक्षी और उसके बच्चों की सुरक्षा के लिए इतना कुछ किया, इसके लिए एक लाइक तो बनता है।